तो गाइस जैसे कि देखा यार आपने, मेरी बाइक जो है रास्ते में चलते चलते बंद होगी और जो है सेल्फ नहीं ले पा रही थी। उसका जो है सेल्फ जो ख़राब हो गया था, उसमें किक भी नहीं है। आपको पता पल्सर 220 में, पुरानी पल्सर में जो है किक है नहीं। तो जब सेल्फ ख़राब हो जाए तो फिर उसके पास दो ही जुगाड़ रह जाते हैं, या उसको धक्का मारो या फिर दूसरे गेयर में डालने के बाद उसका टायर खींचो। तो आपके भाई ने वही करा यार, आपके भाई ने वही करा। दूसरे गेयर में डालने के बाद पीछे का टायर घुमाया और वो स्टार्ट होगी। तो सबसे अच्छी बात जो है, मार्केट जो है पास में ही थी। तो हमारा भाई मार्केट तक जो है गया, वहाँ पर भी मेरे साथ जो है सीन हो गया यार। वहाँ पर जो है दुकान जो है बंद थी, मतलब मैकेनिक की दुकान तो खुली थी और जो वैसी दुकान थी जहाँ सामान मिलता है तो वो दुकान बंद थी, क्योंकि मंडे था। मंडे वाले दिन जो दुकान बंद रहती है, तो वहाँ पर भी मेरे साथ। तो देखा यार आप लोगों ने, मेरी गाड़ी जो है सेल्फ नहीं ले रही है। बीच रास्ते में जो है चलते चलते बंद होगी, मतलब सेल्फ नहीं ले पा रही है, सेल्फ स्टार्ट नहीं हो रही। तो मैंने कुछ दिमाग लगाया, फिर गाड़ी को दूसरे गियर में डाला और पीछे से हाथ से जो है टायर घुमाया तो ये स्टार्ट हो गई, क्योंकि इसका सेल्फ ख़राब हो गया था। तो ये सेल्फ जो है उठा नहीं रही थी। और आपको पता ही है पल्सर 220 में जो है, पुरानी पल्सर में जो है किक नहीं है। तो फिर मैं भाई, तुम्हारा भाई जैसे तैसे करके जो है मैकेनिक की दुकान तक आया। और जैसे कि आप देख सकते हो, मुझे सेक्टर 1 में जो है दुकान मिल गई थी। मोहम्मदपुर से सेक्टर 1 में मैं गाड़ी ऐसी करके लाया। तो जैसे कि आप देख सकते हो, तुम्हारा भाई गाड़ी लेके आ गया। और इसकी आपको जैसे कि बताया था, पल्सर 220 में, पुरानी वाली में किक है नहीं। तो आदमी वैसे ही परेशान हो जाएगा अगर सेल्फ नहीं लगेगा। तो ये इसका सेल्फ है जो चालू नहीं हो रहा था। इसके जो अंदर कार्बन है वो है घिस गए थे, तो उस कारण जो है ये सेल्फ उठा नहीं पा रही थी। तो भाई ने मुझे बोला कि भाई इसकी, मतलब भाई ने जब इंजन खोला तो उसने, भाई ने बोला देखो ये है कार्बन जो बिल्कुल घिस गए थे। जैसे कि आपको दिखाता हूँ मैं, ये देखो, ये देखो, ये इतने मोटे होते हैं और ये बिल्कुल जो है घिस गए थे। तो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो सकती, क्योंकि अटैच नहीं हो पा रही थी, करंट नहीं आ पा रहा था, तो ये घिस गए थे। तो आपका भाई जैसे तैसे करके कार्बन लेके आया। तो भाई ने बोला चलो ठीक है, कोई नहीं, लगाते हैं, टेंशन ना लो, हो जाएगी स्टार्ट। तो भाई जैसे कि आ गए हैं और भाई अब सेल्फ जो है खोल रहे हैं। सेल्फ के साथ इंजन भी खुलेगा, क्योंकि इंजन से अटैच है वो, तो उसके साथ साथ जो है इंजन भी खुलेगा। फिर इंजन खुला, इंजन मेरा ऑयल भी जो है, तो चलो कोई बात नहीं, इस चक्कर में जो है इंडिकेटर भी लगवा लेता हूँ मैं। तो इंडिकेटर देखा आपने, तो चलो गाइस लगवाते हैं हम इंडिकेटर। वैसे मेरी गाड़ी के जो हैं तीनों इंडिकेटर जल रहे हैं, एक इंडिकेटर ख़राब है, जैसे कि मैं आपको अभी देखो दिखाता हूँ। जैसे कि आपने देखा, लेफ़्ट साइड वाला जो है इंडिकेटर ख़राब है। तो भाई देखो, अपनी गाड़ी जो है तैयार हो चुकी है। गाइस मेरी तो बाइक हो चुकी है स्टार्ट। तो मैं आपको एक आइडिया बताता हूँ, जिससे आपको बाइक में जो है धक्का नहीं मारना पड़ेगा अगर आपका सेल्फ काम नहीं कर रहा तो। जिसमें किक भी है, अगर आपकी किक भी जो है काम नहीं कर रही तो गाइस आपको क्या करना है, सेकंड गियर में डालने के बाद गाड़ी का जो पीछे का टायर है उसको तेज़ की हाथ से घुमाना।